CM2, if we talk about typing, it's not very difficult because I feel those who have done already CM1, CS1 at least, they understand how to approach, they understand what to do in typing. So I think for them, it's not very difficult. But at the same time, the only matter is speed. If you're good in typing, if your speed is good, then I think you can finish your in paper on time. And ऐसा नहीं होगा कि any particular question which you know but you're not able to answer because of typing speed, वो नहीं होना चाहिए for sure. And वो नहीं होगा because most of you guys have already given CM1, CS1. Those who haven't, for them a little tricky, but yeah, you have to practice. And now is a good time that you start, and it's high time that you start actually, because only 1.5 months are left. So you need to start practicing and be very good in it. Two things before starting, I will say. One is how you can improve your speed is first start by, you know, typing at least 2 to 3 questions every day. After 2 to 3 days, improve it, and then जितना मैक्सिमम आप टाइपिंग कर पाओ, लाइक जस्ट डोंट यूज पेन एंड पेपर एनी मोर, डू वट एवर इज इन द फॉर्म ऑफ टाइपिंग ओनली. ठीक है, सो दिस इज वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग विच आई विल सजेस्ट. अनदर थिंग इज, 1 वीक हो जाने दो, उसके बाद आर मॉक्स विल ऑल्सो स्टार्ट फ्रॉम August 1st week. बट अदरवाइज वॉट आई विल सजेस्ट यू ऑल इज यू ऑल ऑल्सो स्टार्ट प्रैक्टिसिंग एंड गिविंग सेल्फ मॉक्स. तो सेल्फ मॉक से क्या होता है ना कि आपको दो तीन चीजें समझ आती हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल कि ऑब्वियसली टॉपिक वाइज कि इन विच पोर्शंस यू आर गेटिंग स्टक, विच चैप्टर्स आर डिफिकल्ट फॉर यू, अभी आपको जो भी लग रहा हो. बट व्हेन यू सिट फॉर अ मॉक यू विल रियलाइज दैट होल पर्सपेक्टिव विल चेंज. हो सकता है जो डिफिकल्ट लग रहा है उसके सम्स बन जा रहे हैं, बट जो इजी लग रहा है उसके सम्स नहीं बन रहे. सो दैट इज वन थिंग, दैट इज फ्रॉम अदर एस्पेक्ट. इफ यू टॉक अबाउट फ्रॉम द टाइपिंग पॉइंट ऑफ व्यू, you will understand that where you are lacking, which portions you need to work upon in your typing as well. Because typing में भी बहुत अलग अलग चीजें होती हैं, equations होते हैं, whether it is your, so you have your binomial tree, you have run off, you have, I think these are the places where you actually need to practice few models. Like run off, if you practice all the three run off models that you have, if you practice that 2 to 3 times, you understand ki how to approach it. Similarly, binomial tree, you can just like what we do in Excel, you can have a form of a table and you can paste it in your Word file. So that is something you can work upon. And if you talk about notations, I think Black Scholes uses a lot of notations. Otherwise, I don't think there are a lot of places with where you use hardcore notations or as such something like that. ठीक है, तो जब आप मॉक देते हो, आपको उससे भी आइडिया लगता है whether you are able to finish your paper on time. Are you not able to complete those things which you know but you're not able to type that because of time constraint. So you need to work upon those things that can only happen once you give your self-paced mock exams. So ये है. And last thing is examiner's report. तो एग्जामिनर्स रिपोर्ट में आप लोग देखोगे कि जो सॉल्यूशंस हैं, दैट इज एन इंडिकेटिव सॉल्यूशन. दे डोंट गिव यू द कंप्लीट सॉल्यूशन, सो दे डोंट शो फुल स्टेप्स. बट इन एग्जाम ऑब्वियसली यू नीड टू शो फुल स्टेप्स. ठीक है, तो यू कैन नॉट स्किप अ लॉट ऑफ स्टेप्स, डेफिनेटली येस, बट थोड़े बहुत स्किप कर सकते हैं. बट जो भी आप लिख रहे हो, व्हाट आई फील, फॉर एग्जाम्पल आप ब्लैक स्कूल्स का कुछ सॉल्व कर रहे हो, तो वो जो आप इक्वेशन बना रहे हो, वो इक्वेशन को ही आप बार बार लिख रहे हो, राइट? सो व्हाट यू कैन डू इज यू कैन कॉपी पेस्ट दोस इक्वेशंस, एंड उसमें जो थोड़े बहुत चेंजेस हैं, वो थोड़े बहुत चेंजेस करके आप आगे बढ़ो. तो ये कॉपी पेस्टिंग वाली चीज आप कर सकते हो, इट विल सेव अ लॉट ऑफ टाइम. ठीक है, वेन एवर यू आर गिविंग टेबल बुक रेफरेंसिंग, फॉर एग्जाम्पल टेकिंग एनी नंबर्स, मेक श्योर यू राइट दैट. सो आई विल शो यू दैट थिंग एज वेल. सो ये बेसिक कुछ चीजें हैं जो कवर करने हैं. नाउ there is one examination handbook which IFOA releases every term. So you can get this, you can go and do the Google search IFOA exam handbook 2024 and aapko ye mil jayega. Isme aapko sare page 30 pe these are the notations which are given. So I can quickly just discuss multiplication, division ki ye notations hai, approximately, equal, greater than, less than. Proportional to ke liye aapko pura nahi likhna, you can just write is proportional to. सुपर स्क्रिप्ट सब स्क्रिप्ट ऐसे लिख सकते हो, जितना ईजी कर पाओ. एग्जामिनर इज नॉट स्टूपिड, ही अंडरस्टैंड्स, शी अंडरस्टैंड्स व्हाट यू आर राइटिंग.
just make sure that you सिंप्लीफाई इट एंड एट द सेम टाइम द एग्जामिनर इज एबल टू अंडरस्टैंड वॉट यू आर डूइंग. ऐसा नहीं कि कुछ भी करके आ गया एंड उसको नहीं समझ में आ रहा, उसको समझ में आना चाहिए एंड वो आ जाएगा. ऐसा भी नहीं कि उसको आप कुछ लिख रहे हो तो नहीं समझ में आए. ठीक है, आई प्रेफर यूजिंग दिस एक्सपोनेंशियल वाला वर्जन बिकॉज इसके अंदर आप इजिली बड़े बड़े इक्वेशंस भी लिख सकते हो. बी हैट एक्स बार, दीज ग्रीक लेटर्स यूजली यू कैन स्पेल इट न्यू सिग्मा, सो आप ऐसे स्पेल करके लिख सकते हो. ठीक है, लाइक योर यू कैन जस्ट सिंपली स्पेल इट न्यू सिग्मा. अनदर वे विच यू कैन यूज इज यू कैन गो टू दिस इंसर्ट, यू कैन गो टू द सिम्बल एंड यहाँ से आप ये सिम्बल्स दे सकते हो. मोर सिम्बल्स में जाके यू कैन गो टू ग्रीक एंड कॉप्टिक, ग्रीक एंड कॉप्टिक एंड यहाँ पे यू विल सी दैट बहुत सारे ग्रीक लेटर्स एंड कॉप्टिक लेटर्स आ जाएंगे. सो देखो दीज आर ऑल ग्रीक लेटर्स. सो जस्ट मे बी आपको यू वॉन्ट टू यूज लेट्स सपोज ओमेगा और यू वॉन्ट टू यूज न्यू न्यू फॉर वेगा, यू वॉन्ट टू यूज दिस डेल्टा, तो इंसर्ट कर दिया एंड वो आ जाएगा. कॉमनली यूज सिम्बल्स जो है दीज कम इन दीज रिसेंटली यूज सिम्बल सेक्शन, सो यू कैन मे बी एड फ्यू कॉमनली यूज सो दैट यू स्ट्रेट अवे गेट इट ओवर हियर. जस्ट क्लिक ऑन सिम्बल एंड यू कैन गेट इट. ठीक है, दीज आर कॉमनली यूज सिम्बल्स. नेक्स्ट अनदर शॉर्टकट फॉर यूजिंग दिस इज कंट्रोल शिफ्ट क्यू. सो आई हैव दिस लिस्ट ऑल्सो शॉर्टकट्स का, वो मैं कराने वाली थी बट जस्ट वेन वी आर डिस्कसिंग दिस पार्ट. तो अनदर शॉर्टकट इज कंट्रोल शिफ्ट क्यू. सो बेसिकली वेन यू आर टाइपिंग, ठीक है, सो वेन यू आर टाइपिंग तो ये आपका जो है दिस इज कमिंग इन कैलिब्री, राइट. सो वेन सो योर कीबोर्ड इज कैलिब्री फॉर्मेट. नाउ जस्ट क्लिक ऑन कंट्रोल शिफ्ट क्यू. द मोमेंट यू क्लिक ऑन कंट्रोल शिफ्ट क्यू इट चेंजेस टू सिंबल. ठीक है, तो नाउ ईच लेटर ऑन योर कीबोर्ड सिग्निफाइज अ ग्रीक सिंबल. फॉर एग्जाम्पल एम, अच्छा ये चेंज हो गया दोबारा, एम इज म्यू. ठीक है, म्यू आ जाएगा वापस, इट चेंजेस बैक. सो कंट्रोल शिफ्ट क्यू एंड इट अगेन चेंजेस बैक टू सिंबल. सो म्यू एस इज फॉर सिग्मा, सिग्मा स्क्वायर लिखना है तो आप ऐसे सिग्मा स्क्वायर लिख सकते हो. देन अगेन कंट्रोल शिफ्ट क्यू, आप लोग वेगा यूज करते हो, न्यू यूज करते हो वेगा के बदले, पर वी से वेग नहीं आ रहा है सो आई थिंक कुछ और होगा वेगा का, एन होगा आई थिंक, न्यू न्यू है ना प्रोनंसिएशन इसीलिए. देन यू हैव कंट्रोल शिफ्ट क्यू करके और आप लोग जाए यूज करते हो रिस्क, इसमें इन योर रूइन थ्योरी यू यूज दिस जाए. जाए इज वाई, ठीक है, वाई के बदले जाए. तो पांच छह जो कॉमनली यूज लेटर्स है यू कैन गेट होल्ड ऑफ इट. और व्हाट एल्स बोलो मुझे. रो इज आर, आर इज फॉर रो. डेल्टा इज दिस, दिस इज थीटा. टी इज टाउ. तो ऐसे करके आप देख सकते हो डी इज योर डेल्टा. तो यू विल गेट P is for xi, I think. नहीं, P is for pi symbol. O is for I think omega. नहीं, W is omega. O is something else. So commonly used symbols you know in CM2. You can use Control Shift Q, get into the symbol and then you can look for your words. दो तीन बार प्रैक्टिस करोगे याद हो जाएगा. That's it. ठीक है. So this is one approach of using the symbols. Infinity you can write like this. You can like the differentiations like this. Integration is something you don't have to use the integration symbol. You can write int and then within the first brackets you write the limits. ठीक है, same here and then f dash t t d t. तो ये इसके अंदर जो भी है. Similarly, when you solve the integration, तो उसको कैसे लिखेंगे? Solved portion and then again in the first bracket you write the upper and lower limit. Summation के लिए I don't suggest sigma. I suggest writing sum. ठीक है, तो सम लिख दिया सम. प्रोडक्ट के लिए प्रोडक्ट पूरा लिख दिया. देन दीज आर एक्सपेक्टेशन वेरियंस. एक्सपेक्टेशन आप ऐसे भी लिख सकते हो एक्स गिवन वाई का इंस्टेड ऑफ टाइपिंग इन वर्ड्स. काई स्क्वेड एम चूज, यू कैन ऑल्सो राइट एन कैपिटल सी आर लाइक दिस. मैंने यहाँ लिखा था एन सी आर. ठीक है, एन सी आर भी आप लिख सकते हो, दे अंडरस्टैंड.
these are not commonly used in your CM2. So these are some commonly used notations. Those who prefer using equation editor, ठीक है, equation editor भी use कर सकते हो. Equation editor का I have given the shortcuts over here, how to use equation editor, and the details of this is explained in another class which you will have to see. तो equation editor मैं दिखा दूंगी. Before that, quickly see the shortcuts. Control S, Control Z, undo, saving. हर बार आपको अपना work save करना है. तो उसके लिए आप क्या करोगे? Control S after every question, after every part. Make sure you're doing Control S. ठीक है. Control C, copy, paste, bold, italics, underline. Decrease, increase font. Sometimes you're writing, you want to increase, decrease. So I generally use Control Shift greater than sign. इससे increase होता है. Control Shift less than decreases. ठीक है. Similarly, control close bracket and open bracket is to again decrease and increase. You can use these as well. And then lastly, you have control shift Q, which I have explained. This entire document I can share with you. Another thing is that you will see in when you are typing in Word, you will see a lot of red lines and green lines. ठीक है? How to avoid these red lines and green lines? Go to File, More, Options, Proofing. And for this particular file, if you want to remove any red lines, green lines, just scroll down and यहाँ पे exceptions आएंगे. So just click on this, hide spelling and grammar errors. The moment you do this, all the red lines, green lines are gone. But for example, you want to remove red lines, green lines from all the Word files, then you can use this, like just ये हटा दो. So now they will not give you any kind of red lines, green lines. ठीक है? They will not give you for all the MS words. So since you guys are practicing a lot, I think आप लोग के लिए ये चीज सही रहेगा. For me, I am not doing it since I यहाँ पे एक और है कि ignore this words in uppercase. तो ये सारी चीजें आप कर सकते हो so that it eases your process of typing. उसमें आपको कोई issue नहीं आएगा. You can do this as well. ठीक है. नेक्स्ट, कमिंग बैक टू इक्वेशन एडिटर. सो दोज हु ऑलरेडी यूज इट दे नो ऑल्ट इक्वल टू करके यू कैन इंसर्ट दिस इक्वेशन एडिटर. इसके अंदर में कुछ भी लिखना होता है, फॉर दैट वी यूज दिस बैकवर्ड स्लैश एंड देन यू राइट. फॉर एग्जांपल इंटीग्रेशन लिखना है तो आई एन टी लिखेंगे, स्पेस देंगे तो इंटीग्रेशन का साइन आ जाएगा. ठीक है, इंटीग्रेशन का साइन आ गया. बट फॉर एग्जाम्पल यू वॉन्ट टू गिव लोअर लिमिट एंड अपर लिमिट, तो उसके लिए क्या करना है? उसके लिए हम लोग को अगेन आई एन टी, बट साथ में लोअर लिमिट अपर लिमिट. फॉर द लोअर लिमिट यू गिव दिस अंडरस्कोर साइन, स्पेस मत प्रेस करना, अंडरस्कोर साइन जीरो एंड टू दी पार, सॉरी यहीं पे आएगा कैरेट सिंबल ऊपर अपर लिमिट के लिए. लेट्स सपोज कोई भी एक्स तक जाना है तो एक्स स्पेस दिया, वो अपने आप ऊपर नीचे चला गया. ये इंफिनिटी जो है, फॉर इंफिनिटी यू हैव टू टाइप दिस. आई एन एफ टी वाई इंफिनिटी. तो लोअर लिमिट अपर लिमिट में आप जब आई एन एफ टी बैकवर्ड स्लैश डी के लिखोगे, इट विल ऑब्वियसली गिव यू. यू कैन ऑल्सो हैव माइनस इंफिनिटी टू इंफिनिटी ना. सो इंटीग्रेशन ये है माइनस इंफिनिटी, ये अंडरस्कोर दिया मैंने, माइनस इंफिनिटी टू दी पार, मतलब ऐसे कैरेट सिंबल नॉट टू दी पार, आई एन एफ टी वाई इज फॉर इंफिनिटी. ऐसे लिखा, स्पेस दिया एंड इट गोज ऊपर नीचे, इट गोज. ठीक है, तो ये आप कर सकते हो. एंड यहाँ पे इफ यू सी, इफ यू आर विद इन द इक्वेशन एडिटर ऑल्सो, इन दिस इक्वेशन यू हैव दी सिंबल्स. सो जैसे नाउ आई यूज इंफिनिटी, फॉर दैट how do you know the shortcut is infty? Here, see, you can see now backward slash infty. Similarly, row, rho, theta, beta, you have this fourth root hai. So not square root, this is fourth root. So qdrt hai. This is cbrt, this is sqrt. Theek hai? This is for all values. Now you can use this for all if you are using equation editor. If you are not using equation editor, for example, sum for all x
and then you write. So that also, I mean, if you don't want to use equation editor, this is also something you can do. Whatever improves your speed should be the thing you need to use. You can use a mix of the two. You can use either one, or I don't use equation editor a lot, so I'm not good at it. And मेरे केस में आई नेवर यूज्ड अ लॉट बिकॉज आई डिड नॉट अपियर फॉर दीज पेपर्स इन वर्ड फॉर्मैट. बट नाउ यू गाइज हैव सीन स्टूडेंट्स टाइपिंग वेरी फास्ट इन इक्वेशन एडिटर. आई हैव सीन स्टूडेंट्स टाइपिंग वेरी फास्ट इन नोटेशंस एज वेल. सो वट एवर सूट्स यू. आई फॉर मी नोटेशंस आर फाइन. मतलब आराम से लिखो, कोई झंझट नहीं है. यू कैन टाइप फास्ट. इक्वेशन एडिटर इज ऑल्सो फाइन. उसमें क्या थोड़ा गड़बड़ होता है ऊपर नीचे, तो वो ठीक करने में थोड़ा टाइम ज्यादा लग जाता है. ठीक है, दीज आर द केसेस. All of these, how to express these limits and all, I have shown in my class. You can refer to the class. These are the different shortcuts which I have prepared on my own, थोड़ा बहुत इंटरनेट एंड ऑल रेफर करके. जैसे मैंने अभी ऑल्ट इक्वल टू करके दिखाया, उससे वो इक्वेशंस आ जाएंगे. लेस अंडरस्कोर एंड कैरेट सिंबल से हमें लोअर लिमिट अपर लिमिट हमने दिखाया था, बेसिकली सुपर स्क्रिप्ट एंड सबस्क्रिप्ट कैसे करते हैं. एक्स बाई टू लेफ्ट एरो राइट एरो कैसे देते हो. देन दीज राइट डबल एरो इज कैपिटल आर, प्लस माइनस इक्विवेलेंट नॉट इक्वल टू फॉर ऑल. ठीक है, सो यू कैन रेफर टू दीज एज वेल. स्क्वेयर रूट एट ऑफ बी. सो दीज आर द डिफरेंट इक्वेशन एडिटर शॉर्टकट्स विच यू कैन रिमेंबर, और यू कैन ऑल्सो गो एंड रेफर टू दिस पार्ट टू रिमेंबर इट. सो दीज आर बेसिक थिंग्स. ठीक है, नाउ यू कैन ऑल्सो यूज दिस स्पेसिमन. CM2 का एक स्पेसिमेन निकला था इन 2020. सो यू कैन जस्ट गो एंड सर्च फॉर, यहाँ पे आप लिखोगे CM2 स्पेसिमेन. ठीक है, CM2 स्पेसिमेन IFOA. तो ना ये आपका पास्ट पेपर्स वाले में ही आ जाएगा. सो पास्ट पेपर्स में जब आप जाओगे तो यहाँ पे यू विल सी सेप्टेम्बर 2020 स्पेसिमेन क्वेश्चंस. लाइक पास्ट पेपर वाले पोर्शन में व्हेन यू ड्रैग यू विल गेट दिस 2020 क्वेश्चंस एंड आंसर्स. तो यहाँ पे ये CM2 का स्पेसिमेन है विच यू कैन यूज. यू कैन जस्ट गो थ्रू दिस. आई विल नॉट से दैट दिस इज वेरी मच अप्रोप्रिएट और वेरी मच, मतलब अप्रोप्रिएट तो है बट बहुत ज्यादा यूजफुल नहीं है फॉर टूडेज एग्जामिनेशन. बिकॉज इन 2020 आई सॉ दैट द पेपर वॉज वेरी इजी. दे वर गिविंग अ लॉट ऑफ मार्क्स फॉर स्मॉल क्वेश्चंस. बट अभी वो केस नहीं है. अभी स्टूडेंट्स हैव लर्न हाउ टू टाइप, सो दे आर गिविंग गुड क्वेश्चंस. दे वॉन्ट यू टू शो अ लॉट ऑफ स्टेप्स एज वेल. तो ये आप खाली गो थ्रू कर सकते हो जस्ट टू अंडरस्टैंड हाउ टू यू नो आंसर. एंड दे टुक सेप्टेम्बर 2019 एज अ बेस पेपर, एंड इन्होंने बताया है कि आप कैसे यू नो आंसर कर सकते हो अपने क्वेश्चन. सो यू यू ऑल कैन रेफर टू दिस एज वेल. दिस आई हैव एक्सप्लेन इन माई क्लास. सो वेन यू रेफर, इफ यू डोंट वॉन्ट टू डू इट ऑन योर ओन, इफ यू वॉन्ट टू डू दिस यूजिंग अ लाइक बाई सीइंग अ क्लास, इट इज गिवन इन द क्यू फोरम. आप CM2 क्यू फोरम पे जाना. इन द अनाउंसमेंट सेक्शन यू हैव दैट CM2 प्ले लिस्ट, टाइपिंग प्ले लिस्ट. वहाँ पे तीन चार वीडियोज हैं. जस्ट गो थ्रू इट इफ यू वॉन्ट टू एंड आपको समझ आ जाएगा. ठीक. नेक्स्ट थिंग विच आई वॉन्ट टू शो यू इज पेस्टिंग फ्रॉम एक्सेल. एक्सेल इज वेरी नाइस. मतलब आप आराम से एक्सेल यूज करो फॉर योर कैलकुलेशन एंड मेकिंग टेबल्स एंड वॉट नॉट, एंड पेस्ट इट इन वर्ड. बट मेक श्योर यू शो द वर्किंग्स प्रॉपरली. फॉर एग्जाम्पल इफ इट्स अ रन ऑफ, तो जैसे आप एक्सेल में करते हो यू मेकिंग अ टेबल ऑफ रन ऑफ. प्रॉपर टेबल बनाया, ऑलवेज गिव बॉर्डर्स ऑल्ट एच बी ए. ऑल्ट एच बी ए इज अ शॉर्टकट. टेबल बना के यू कैन जस्ट कॉपी एंड पेस्ट. व्हाई मेकिंग अ टेबल इज इम्पोर्टेंट, बिकॉज उससे क्या होगा कि आपको पूरा बॉर्डर्स आ जाएगा, अदरवाइज वो कुछ आता नहीं है. नाउ व्हेन यू पेस्ट यू कैन यूज टू थिंग्स. आइदर यू कैन यूज द डिफॉल्ट लाइक द डेस्टिनेशन फॉर्मैटिंग, और यू कैन यूज द सोर्स फॉर्मैटिंग. आई विल सजेस्ट यूज दिस डेस्टिनेशन फॉर्मैटिंग. डेस्टिनेशन इज योर वर्ड फाइल, तो आपको वर्ड फाइल का फॉर्मैटिंग में दिखाना है. एंड मेक श्योर यू आर नॉट यूजिंग टू डिफरेंट फॉन्ट्स. इफ इन योर वर्ड फाइल यू आर यूजिंग कैलिब्री, हियर ऑल्सो मेक श्योर इन योर एक्सेल यू आर यूजिंग कैलिब्री, नथिंग एल्स. अदरवाइज फॉन्ट्स चेंज हो जाएंगे इन द सेम वर्ड फाइल. यू कैन ऑल्सो डू दिस कंट्रोल ए पूरा सिलेक्ट करके आप कैलिब्री में कर सकते हो. बट टू बी ऑन अ सेफर साइड, डोंट
डू दिस, यूज सेम फोन्स. आई थिंक और आपके टेबल्स काम आते हैं व्हेन यू नीड टू शो दैट बाइनोमियल ट्री. सो यू मे बी स्टार्ट विथ S0 एंड देन आप ऊपर जाते हो, तो आप कैसे दिखाते हो S0 इंटू एक्सपोनेंशियल वॉट एवर. तो एक दो स्टेप्स लिखा एंड देन मे बी दिस इक्वल टू गिव्स यू 105. तो क्या होगा ना, जब एक दो बार आप लिख दोगे तो आपको बार बार लिखने का जरूरत नहीं. यू कैन ऐड मोर रोज लाइक दिस. कंट्रोल प्लस, कंट्रोल शिफ्ट प्लस इज एडिंग मोर रोज इन कॉलम. कंट्रोल शिफ्ट प्लस, कंट्रोल माइनस इज टू डिलीट. ठीक है, तो एक बार दिखा दिया, नाउ यू कैन जस्ट स्ट्रेट अवे राइट द आंसर्स. मे बी ये नहीं था, इंटू पी था, वट एवर इट इज. ठीक है, तो जो भी आपका है वैल्यूज, यू कैन जस्ट मेक इट, सिलेक्ट एंड पेस्ट. टाइम्स दे दो, मेक श्योर यू शो द वर्किंग्स वेरी नाइसली. एवरी ईयर का कैसे आ रहा है, पे ऑफ्स कैसे आ रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल कॉल ऑप्शन है, तो कैसा पे ऑफ है. यू नीड टू शो, एक रो दिखा दो एंड देन यू कैन जस्ट पेस्ट इट. सो वर्किंग्स दिखाना इज एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट, अदरवाइज यू गेट अ प्लेजरिज्म मेल. अनदर थिंग इज टेबल बुक रेफरेंसिंग. सो मेक श्योर वेन यू आर टाइपिंग, यू आर टेकिंग समथिंग फ्रॉम द टेबल बुक, यू आर शोइंग इट वेरी नाइसली. यू आर शोइंग दैट यू आर राइटिंग फ्रॉम टेबल बुक पेज नंबर. नाउ ऑब्वियसली अगेन एंड अगेन यू विल नॉट टाइप. यू कैन जस्ट कॉपी दिस, एक बार ही टाइप कर दिया, कॉपी दिस एंड देन जस्ट पेस्ट इट एंड देन जस्ट चेंज द पेज नंबर. ठीक है, और कुछ नहीं, और कुछ नहीं. सो यू नीड टू शो टेबल नंबर्स. फॉर लीनियर इंटरपोलेशन और वेरी कॉमन क्वेश्चन, यू डोंट हैव टू शो द इंटायर इक्वेजन, बट वॉट यू कैन से इज यूजिंग लीनियर इंटरपोलेशन एट 2% मे बी गेटिंग दिस वैल्यू, एट 3% यू आर गेटिंग दिस वैल्यू, देयरफॉर द आंसर इज वट एवर. तो क्योंकि 1 मार्क होता है लीनियर इंटरपोलेशन का, बट एट द सेम टाइम यू नीड टू शो द वैल्यूज, सो दिस इज हाउ यू कैन डू इट. फ्रॉम वेयर एम आई गेटिंग दिस एरो, जस्ट टाइप 2 टाइम्स माइनस माइनस ग्रेटर दैन एंड वो अपने आप आपका इस एरो में चेंज हो जाएगा. ठीक है, सो दीज आर द बेसिक थिंग्स एंड ओवरव्यू विच आई वॉन्टेड टू गिव यू बिफोर यू स्टार्ट टाइपिंग. इफ नॉट यू हैवंट, इफ यू हैव देन वेरी गुड, ग्रेट, कंटिन्यू डूइंग दैट एवरी डे. स्टॉप यूजिंग पेन एंड पेपर कंप्लीटली, बिकॉज अदरवाइज वॉट हैपन्स, आई हैव सीन स्टूडेंट्स की पेन पेपर पे ना पहले स्टेप्स करते हैं और फिर टाइप करते हैं. इतना टाइम नहीं मिलेगा एग्जाम में, आपको डायरेक्टली टाइप करना है. आपको पता होना चाहिए आपको कौन से स्टेप्स दिखाने हैं कौन से नहीं. कैलकुलेशन के लिए प्लीज यूज एक्सेल, डोंट यूज कैलकुलेटर अलॉट, बिकॉज एक्सेल में आप वो फास्ट कर सकते हो. एंड सिंस यू गाइज हैव पेपर भी एक्सेल, सो आप एक्सेल में ही अकस्टम्ड हो ऑलरेडी. आप एक्सेल डेली यूज कर रहे हो पेपर बी में, तो आपको बहुत ज्यादा डिफिकल्टी एनी वेज नहीं होगा, राइट? So yeah, these are the basic things. I'll also give one more class next week. You guys have to watch all the videos in this 1 week. Typing ke videos. Kuch doubts hai to aap log abhi pooch sakte ho mujhse. Any doubt? No? Yes, Kushi. Ma'am, for Greek, you said we can use Control Shift Q. How to change back to Calibri then? Like, मेरे को ना उसका शॉर्टकट नहीं पता, आई हैव टू सर्च फॉर इट, बट वो अपने आप हो जाता है. मेरे केस में आई डोंट नो समहाउ, जैसे स्पेस देने से अपने आप इट गेट्स बैक टू नॉर्मल. अगर तुम्हारे केस में ना, तो तुम्हें कैलिब्री करना पड़ेगा यहाँ से. ओके, मेरे केस में आई डोंट नो व्हाई इट ऑलवेज चेंजेस बैक टू नॉर्मल. तो ये चीज है. वर्ड इज एक्चुअली वेरी डिफिकल्ट टू टैकल विथ, मतलब एमएस वर्ड थोड़ा अजीब सा ही है, बट आई थिंक होना चाहिए तुम्हारे में भी, अपने आप होना चाहिए नॉर्मल. ठीक है, एनीथिंग एल्स? नो? ठीक है, ऑलराइट, सो लेट्स डू इट टिल हियर. यू गाइस हैव टू वॉच द वीडियोस. आपको कोई डाउट है यू कैन आस्क मी इन द नेक्स्ट क्लास. थैंक यू, बाय बाय.